हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही क्विक फिक्स, एक बहुत ही इफ़ेक्टिव होम लॉजेंजेस। जी हाँ फ्रेंड्स, हमें जब भी गले में खराश होती है या खांसी होती है या सर्दी, तो हम क्या करते हैं, हम किसी तरह के कफ लॉजेंजेस ढूंढते हैं। जैसे स्ट्रेप्सिल्स यूज़ किया जाता है, कोफॉल च्यूएबल टैबलेट यूज़ करते हैं, लोग हॉल्स लेते हैं या बहुत सारे इस तरह के अवेलेबल है मार्केट में। बट आप क्या कर सकते हैं, मैंने मेरे लास्ट कुछ वीडियोस में सर्दी होने पे, खांसी होने पे, सोर थ्रोट होने पे आपको किस तरह का गार्गल करना चाहिए, क्या होम रेमेडीज करनी चाहिए, ये आपसे शेयर किया। सो वो सब आप फॉलो कीजिए। उसके साथ साथ आप एक इंस्टेंट घर पे कफ लॉजेंजेस आपके लिए बना सकते हैं। उसके लिए आपको चाहिए सिर्फ दो चीज़ें। एक है खड़ी शक्कर या रामदाना, मतलब जो प्रसाद के लिए यूज कर सकते हैं आप, वो शुगर यूज कर सकते हैं, या द बेस्ट इज खड़ी शक्कर। तो खड़ी शक्कर के पीसेस, खड़ी शक्कर नहीं है तो नॉर्मल शुगर भी चलेगा। तो आपको क्या करना है, ये जो खड़ी शक्कर या नॉर्मल शुगर है उसमें आपको फ्यू ड्रॉप्स ऑफ अमृत धारा आपको ऐड करना है। जी हाँ दोस्तों, आपको एक डब्बा लेना है, डब्बे में आपको शुगर डालना है एंड कुछ ड्रॉप्स इस अमृत धारा के उसमें डाल के आपको हिला के उस डब्बे को रख देना है। एंड एवरी टाइम दिन में आप 7 से 8 बार थोड़ा थोड़ा वो शुगर, अमृत धारा वाला शुगर मुंह में रखें और उसे चूसें। इससे इमीडिएटली आपका थ्रोट आपको खुला हुआ सा महसूस होगा। मतलब अगर आपको जो लग रहा है कि मेरा गला में दुखना है या आवाज़ बैठ सी चुकी है या पेन है, तो ये जो आपसे मैंने शेयर किया है अमृत धारा with sugar will give you an instant relief. I hope today's video was informative for you. See you soon with more such information. Till then, bye and take care.